एक्टर गोविंदा को गोली लग गई, लेकिन कैसे लगी, क्या हुआ, जब घर में नौकर था तो ये हादसा कैसे हो गया, ये बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जिसका जवाब अब पुलिस ढूंढेगी। गलती से रिवॉल्वर से गोली चल गई जिसके कारण ये हादसा हुआ, ये गोविंदा का कहना है। अब इस पूरे मामले पर मुंबई पुलिस का बयान सामने आया है। पुलिस केस की जांच में जुट गई है, उसे बैलिस्टिक रिपोर्ट का इंतजार है। बॉलीवुड एक्टर गोविंदा को मंगलवार को सुबह गोली लगी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। गलती से रिवॉल्वर से गोली चल गई जिसके कारण यह हादसा हुआ। अब पूरे मामले पर मुंबई पुलिस का बयान सामने आया। पुलिस केस की जांच में जुट गई है। पुलिस कहती है उसे बैलिस्टिक रिपोर्ट का इंतजार है। पुलिस के मुताबिक घर में सिर्फ गोविंदा का नौकर ही था। नौकर ही उन्हें अस्पताल लेकर गया। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस की एक टीम अस्पताल गई और एक टीम गोविंदा के घर पहुंची। मुंबई पुलिस के मुताबिक रिवॉल्वर का ट्रिगर कैसे दबा, पुलिस ये जानने में जुटी है। उसे बैलिस्टिक रिपोर्ट का इंतजार है। ये बात तो साफ है, गोविंदा लाइसेंसी रिवॉल्वर से निकली गोली से जख्मी हुए, लेकिन ट्रिगर कैसे दबा, इसकी जांच हो रही है। जमीन पर गिरने के बाद दबाव पड़ने से गोली चली या फिर हाथ से मिसफायर हुआ। क्राइम ब्रांच और पुलिस इसकी पड़ताल कर रही है। इससे पर्दा बैलिस्टिक रिपोर्ट के आने के बाद ही हटेगा। गोविंदा के भाई कीर्ति कहते हैं कि गोविंदा रिवॉल्वर अलमारी से निकालकर साफ कर रहे थे। उसी दौरान रिवॉल्वर गिर गई जिसके चलते फायर हुआ। पुलिस ने कहा कि इस पर गोविंदा और उनके नौकर का भी बयान लिया जाएगा, क्योंकि वो घर में उस वक्त मौजूद थे। गोविंदा की पत्नी सुनीता कोलकाता में है, वहीं भांजे कृष्णाभिषेक ऑस्ट्रेलिया में है। दूसरे भांजे विनय आनंद अपने घर पर थे। गोविंदा ने एक बयान जारी करते हुए अपने फैंस को बताया कि चिकित्सकों ने पैर में लगी गोली निकाल दी है और अपने प्रशंसकों के प्यार और भगवान के आशीर्वाद से वो ठीक हैं। गोविंदा के मैनेजर शशि कहते हैं, गोविंदा को कोलकाता में एक कार्यक्रम के लिए सुबह 6 बजे उड़ान भरनी थी। वो सुबह 4:45 पर अपने घर से निकलने वाले थे, तभी यह हादसा हुआ। वीडियो डेस्क अमरउजाला.com। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं, और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।